गुड मॉर्निंग गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? कमेंट में जरूर बताइएगा। मैं ठीक हूँ। तो गाइस, बारिश बहुत ज्यादा हो रही है। आपकी तरफ बारिश हो रही है कि नहीं? कमेंट में जरूर बताइएगा। वैसे हो तो रही है हर जगह बारिश, कि बारिश रुकने का नाम ही नहीं ले रही है। क्या करूँ यार, इतनी ज्यादा बारिश हो रही है कि छाता लेके आना पड़ा। छाता भी देखिए फट गया है चारों तरफ से। मैंने सोचा सुबह सुबह ब्लिंकिट से मंगा लूं। 250 का छाता दिख रहा था। अभी एक हफ्ता पहले मैंने देखा था 179 का जा रहा था। मैं कहा जब सस्ता होगा तभी मंगाते हैं। तो गाइस, आप लोग ऑफिस जा रहे हैं या नहीं? कमेंट में जरूर बताइए। या छुट्टी लेने वाले हैं? हम लोग मजदूरों को अगर छुट्टी ले लो तो भाई पैसा कट जाता है। जाना तो है ही है, फिर चाहे आप जैसे जाइए। आज मैं लेट हो गई हूँ गाइस, क्योंकि बहुत ज्यादा बारिश हो रही थी। कोई भी कन्वेंस नहीं मिल रहा था। एक बस आई थी, बस में बैठना पड़ा। आधा घंटा वेट करना पड़ा। मेरे जूते पैंट सब भीग गए हैं। मेरा पूरा बैग भी भीग गया है। तो गाइस चलिए, मैं फोन रखती हूँ। बाय बाय, मैं अपने ऑफिस पहुंच गई हूँ। और मेरे वीडियो को लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करिएगा। बाय बाय गाइस, लव यू।